ट्रैक्टर देखा है कितना बड़ा, धड़ाम से नीचे गिर जाओगी। नहीं बैठोगे ट्रैक्टर पे, चलो। मम्मा प्लीज। हमारे ट्रैक्टर से नीचे गिर जाओगी। मम्मी बैठने दो ना। ठीक है बैठो जाओ। मम्मा मैं बैठ ही नहीं पा रही। लाओ मैं बिठा दूँ। गिरना नहीं है मायरा। मम्मा मैं नहीं गिरूंगी, आप जाओ यहाँ से। अगर गिरोगी तो मारूंगी। जा रही हूँ मैं। ये